चलो ब्रेन को उल्लू बनाते हैं, उसको लगेगा हीट वेव शुरू हो गई है। हीट वेव? बॉडी ओवर हीट हो रही है। कूलिंग सिस्टम ऑन करो अभी। स्वेट ग्लैंड्स ऑन, टीयर डक्ट्स ऑन और नोज होस चालू करो। ये प्रैंक हमेशा हिट होता है। डॉक्टर, तीखा खाते ही मेरी नाक क्यों बहने लगती है? मुझे सर्दी तो नहीं है? नहीं हितेश, ये सर्दी नहीं है। मिर्ची का कैप्सेसिन ब्रेन के हीट रिसेप्टर्स को फूल करता है। ब्रेन सोचता है बॉडी गर्म हो गई और आपको ठंडा करने के लिए कूलिंग मोड ऑन कर देता है। पसीना, आंसू और नाक बहना। शेयर करो उस दोस्त के साथ जो तीखा खाते ही फायर ब्रिगेड बुला ले।